Assalamu alaikum. My name is Nadia Najib. I am a digital marketing business owner based in Halifax, Canada. My business is all about websites, social media, mentoring, brand promotion, and some add-on services like photography and logo creation. I started my business in December 2018, the same month that I found out that I was expecting. I love that my business gives me the flexibility and the freedom to work on my own terms, work as much as I want, manage work-life balance, do what I love, and work how I want. After a lot of struggle in my life, I feel like my business gives me a lot of freedom, a lot of flexibility, and the ease I feel I deserve at this point in life. I'm just really thankful for having a very supportive husband and family who have helped me through this whole process of setting up my own business. So now let's talk about what prior experience did I have before I started my own business. I'm an MBA in marketing, so before I started my own business, I had about 10 years of work experience, which I gained from working in the corporate world in different cities in Pakistan, UK, and in Canada. I had worked with a total of 9 companies because of all the shifting that I've done in my life, and I had gathered a lot of corporate and professional experience. So somewhere in the middle of working in the corporate grind, I started questioning myself if this was really the life that I had wanted for myself. There was a difference of interest with my bosses. I was passionate about some of the company products which they were not interested in investing in. They wanted me to write about services which I was really not interested in. That's when I started asking myself, I'm spending 40 hours a week of my life helping others achieve their dreams. What about my dreams? That's when I started focusing a lot on my blog. And I started giving it a lot more attention. I started off with platforms like Blogger, and then I moved on to WordPress. I started watching a lot of online tutorials and reading blogs on how to improve it. I had some benchmark blogs in mind, so I kept improving my blog and just I actually did it all on my own. I started feeling really good about writing about things that I truly was passionate about. Also, during my full-time job, I collected samples of my work and created my online portfolio, which was enough for me to prove to any client that I've done all this work by myself. So that portfolio was really helpful for my business later on. My blog was definitely a stepping stone for me, which helped me gain a lot of audience, which I needed for my business later on. जब मैं कनाडा मूव हुई तो ये मेरी थर्ड माइग्रेशन थी टू अनदर कंट्री और मुझे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि जब भी आप एक नए मुल्क में शिफ्ट करते हो तो यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच तो मेरा बिल्कुल फैसिनेशन भी कॉर्पोरेट लाइफ से ख़त्म हो चुकी थी 10 साल मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड में ही थी तो उस वक्त मैंने डिसाइड किया कि ये मैं नहीं करना चाहती तो फिर मैंने क्योंकि मेरा ब्लॉग ऑलरेडी चल रहा था कुछ सालों से तो मैंने उस पर फोकस करना शुरू कर दिया और मैंने अपने ब्लॉग पे सबसे पहले अर्निंग स्टार्ट की एडसेंस के लिए अप्रूवल लिया और एड्स लगाए अपनी वेबसाइट पे अफिलिएट लिंक्स कुछ लिए उन पे मैंने काम करना शुरू किया खैर काफ़ी टाइम मैं अपने ब्लॉग को बेटर करती रही लेकिन उसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि खाली ब्लॉग की इनकम पे आप नहीं रह सकते वो बहुत कम होती है तो ऑल्सो द फैक्ट कि वन शुड पुट ऑल योर एग्स इन वन बास्केट कि आप डिफरेंट चीज़ों में इन्वेस्ट करना चाहिए उसके बाद फिर मैंने एक वेकेशन पे अपनी बहन के पास सियाटल जाना था 2018 की बात है तो जब मैं वहाँ गई वहाँ मैंने देखा कि मेरी बहन वहाँ अपना बिजनेस कर रही है फोटोग्राफी का और उससे मैंने काफ़ी सीखा और मुझे माइंड में भी आइडियाज़ आने शुरू हो गए कि हाउ वन कैन एक्चुअली मैनेज योर ओन बिजनेस एंड योर होम एंड योर किड्स इफ़ यू हैव तो वो सब चीज़ें मैंने देखी इट वॉज वेरी इंस्पायरिंग फॉर मी टू सी ऑल ऑफ दैट एंड आई वॉज इंस्पायर्ड टू सी हर वर्क फ्रॉम होम एंड मैनेज इट ऑल फ्रॉम होम तो वो थोड़ा मुझे फैसिनेटिंग लगा एंड आई स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट इट एंड इंटरेस्टिंगली वन ऑफ योर फ्रेंड्स एक्चुअली हायर्ड मी ओवर देयर हु बिकेम माई फर्स्ट क्लाइंट एवर उस वक्त तक मेरा बिजनेस करने का माइंड नहीं था लेकिन उसकी फ्रेंड ने मेरा ब्लॉग देखा हुआ था मेरा वेबसाइट इंजीनियर माई वर्क तो उसने फिर मुझे हायर किया तो उस That's when I started actually thinking about how I can start my own business and मेरे mind में ये चीज़ आई कि this is what business I can start क्योंकि websites और social media was already doing it for different companies in the corporate world so I thought why not use that तो मैंने online फिर अपना portfolio बनाया अपना सारा काम उसमें डाला so I could prove that और वो जो मेरा first client US की मेरी बनी
सो उसका भी सारा काम मैंने अपनी वेबसाइट पे डाला. फिर वापस जब मैं कनाडा आई अपनी हॉलीडे से, मैं और मेरा हस्बैंड यहाँ बहुत ज़्यादा सोशलाइजिंग करते हैं, सोशल नेटवर्किंग इवेंट्स, प्रोफेशनल नेटवर्किंग बहुत करते हैं. तो वहाँ मैंने अपने बिजनेस कार्ड्स बहुत अच्छे से बनाए, तो हम जिससे भी मिलते थे उसको मैं अपना बिजनेस कार्ड देती थी, अपना बिजनेस प्रमोशन ऐसे हो जाती थी. और सोशलाइजिंग एंड मीटिंग पीपल लाइक नेटवर्किंग रियली रियली हेल्प्स प्रमोट योर बिजनेस. सो वो बहुत ज़्यादा हुआ. फिर क्योंकि मेरे इसी तरह पोर्टफोलियो बढ़ता रहा, तो यहाँ के जो कुछ लोकल मेरे जानने वाले हैं जिनसे मैं नेटवर्किंग के थ्रू मिली, फिर देन दे हायर्ड मी, कुछ यहाँ के फ्रेंड्स के सर्कल्स में दे हायर्ड मी. तो इस तरह से मेरा बिजनेस स्टार्ट हो गया. मैं कुछ टिप्स शेयर करना चाहूँगी फॉर न्यू एंटरप्रेन्योर्स. एक है कि बी वेरी प्रोफेशनल. मैं देखती हूँ कि बहुत लोग स्पेशली पाकिस्तान में बिजनेस शुरू कर देते हैं लेकिन उनके प्रोसीजर्स इन प्लेस ही नहीं होते, बिल्कुल अनप्रोफेशनली शुरू करते हैं. बेसिक चीज़ें जो एक राइट ऑफ अ कस्टमर है, लाइक आप अगले को रिसीट देते हो, इन्वॉइसिंग सिस्टम आपका होना चाहिए, वो इन प्लेस अगर नहीं है तो डोंट स्टार्ट अप योर बिजनेस. आप तब शुरू करें जब हर चीज़ आपकी प्रोफेशनल है, आपने अपने प्रोसीजर्स सारे सेटअप किए हुए हैं, आपको पता होना चाहिए. आप अपने को क्वेश्चन करें कि कैसे स्टार्ट होगा. जब कोई पहली क्वेरी आएगी उसको मेरा एक पहला ईमेल क्या जाएगा, वो पूरे ईमेल्स पहले से ही टेम्पलेट्स कंपोज हुए हुए होने चाहिए, इनवॉइसिंग सॉफ्टवेयर हर चीज़ पहले से ही सेटअप होनी चाहिए. सो फर्स्ट स्टेप इज़ बी वेरी वेरी प्रोफेशनल. सेकेंड टिप इज़ डोंट कट कॉर्नर्स. ये मैं बहुत ज़्यादा देखती हूँ कि लोग चाहते हैं कि बस कोई ईजी तरीका मिल जाए, कि घर से बैठे बैठे पैसे मिल जाए. मुझे हर वक्त ये DMs आते रहते हैं इंस्टाग्राम पे, लाइक एवरी सिंगल डे मुझे DMs आते हैं कि हम घर से बैठ के कैसे ईजिली पैसा कमा सकते हैं. देर इज़ नो शॉर्टकट टू सक्सेस. ठीक है, आपने बहुत हार्डवर्क करना होता है, बहुत मुश्किलों से होता है, तो डोंट कट कॉर्नर्स. फिर है कि इवन इफ़ यू स्टक इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड, आप साइड पे अपना कुछ ना कुछ स्टार्ट कर दे. जैसे मैंने अपना बिजनेस शुरू करने से पहले, काफ़ी सालों पहले मैंने अपना ब्लॉग स्टार्ट कर दिया था. देयर वाज समथिंग दैट आई वांटेड टू डू. तो आप अगर इवन इफ यू आर वर्किंग इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड, आप साइड पे अपना कुछ अपनी चीज़ ज़रूर स्टार्ट करें. और अगर नहीं स्टार्ट कर सक रहे तो एटलीस्ट स्टार्ट थिंकिंग ऑफ इट, ब्रेनस्टॉर्मिंग करें, हैव सम प्लान बी ऑल रेडी फॉर यू, ताकि कल को जब आपने जॉब छोड़नी हो तो पहले से यू हैव समथिंग इन माइंड और समथिंग दैट यू ऑलरेडी वर्कड ऑन एंड थॉट अबाउट. तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है. फिर है एक और पॉइंट, नेवर स्टॉप लर्निंग. ये आजकल वो ज़माना नहीं है कि हमने बहुत पहले से हमने जी वो मास्टर्स किया हुआ, बैचलर्स किया हुआ है और बस अब हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है. अब आजकल कॉन्स्टेंटली चेंजिंग टेक्नोलॉजी है और आजकल हूएवर स्टॉप्स लर्निंग वो आगे ग्रो नहीं कर सकता. तो कॉन्स्टेंटली बिजनेसेस ने अपने प्रोसेसेस, अपने प्रोडक्ट्स, सर्विसेज, हर चीज़ कॉन्स्टेंटली अडाप्ट करने होते हैं, अपने कॉन्स्टेंटली लर्न करना होता है, अपने इंडस्ट्री ट्रेंड्स कॉन्स्टेंटली आप देखते रहें, ऑनलाइन यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स देखें, गूगल पे ब्लॉग्स पढ़ें, अपने को कॉन्स्टेंटली अपडेट करते रहें. तो मेरा ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि नेवर स्टॉप लर्निंग. उसके बाद एक पॉइंट है, यूज़ टेक्नोलॉजी टू योर एडवांटेज. या आप अपने वेब टूल्स ढूंढें, जो गूगल क्रोम है उसकी बहुत ज़्यादा एक्सटेंशंस होती हैं जो विच कैन हेल्प यू इंक्रीज योर प्रोडक्टिविटी, विच कैन हेल्प यू सेव टाइम. आप ऐसी ऐप्स ढूंढें जो आपको हेल्प कर सकती हैं और ये सब आपका बहुत ज़्यादा वर्क ईजी कर देंगे एंड देयर मेक योर लाइफ सो मच ईजियर टू. सो यूज़ टेक्नोलॉजी टू योर एडवांटेज. एक और पॉइंट है कि बिल्ड योर पोर्टफोलियो. जैसे कि मेरी बिजनेस की स्टोरी में यह था कि व्हाइल आई वाज वर्किंग इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड, मैंने अपनी पोर्टफोलियो पे बहुत ज़्यादा वर्क करना स्टार्ट कर दिया, कि जो कुछ भी आपने काम किया हुआ है उसके लिंक्स गैदर करें, उनको एक जगह में आप एक ऑनलाइन पोर्टफोलियो, अपना जो वेबसाइट है उस पर बना के उसमें अपना पोर्टफोलियो ज़रूर बनाते रहें. अगर आपकी नेचर ऑफ वर्क ऐसी है कि आपने फिजिकल पोर्टफोलियो बनाना है तो दैट्स ऑल्सो एन ऑप्शन, लेकिन आई वुड ऑलवेज रिकमेंड कि एक ऑनलाइन पोर्टफोलियो भी हो, ताकि वो लिंक होता है, आप किसी के साथ भी वो लिंक शेयर कर सकते हैं. सो हैविंग अ पोर्टफोलियो इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. उसके बाद है बिजनेस वेबसाइट एंड सोशल मीडिया इन प्लेस. आई सी सो मेनी बिजनेसेस दीज डेज विच ओनली हैव लाइक एन इंस्टाग्राम पेज और अ फेसबुक पेज एंड देयर जस्ट रनिंग. आजकल इन ऑर्डर टू बी प्रोफेशनल यू नीड टू हैव अ वेबसाइट. वेबसाइट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट्स द मेन फोकल पॉइंट ऑफ योर बिजनेस. उसमें बहुत ही क्लियरली ले आउट करें हर चीज़ आपकी बिजनेस के बारे में, योर अबाउट सेक्शन, योर क्लाइंट टेस्टिमोनियल्स, व्हाट यू डू एट अ ग्लांस. योर क्लाइंट और योर पोटेंशियल क्लाइंट शुड बी एबल टू सी कि व्हाट यू आर ऑल अबाउट. सब कुछ उसमें होना चाहिए. सो दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड दीज आर द प्री रिक्विजिट्स फॉर एवरी बिजनेस. और आपके सोशल मीडिया पेजेस भी ज़रूर होना चाहिए. दीज डेज इंस्टाग्राम इज़ वेरी पॉपुलर प्लेटफॉर्म, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, सो यू मस्ट हैव दैट. एंड बेस्ड ऑन योर बिजनेस कि आपका किस टाइप का बिजनेस है, देन यू कैन चूज विच प्लेटफॉर्म, विच सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म टू चूज़ फ्रॉम. लिंक्डइन, ट्विटर, इंस्टाग्राम,
इवन स्नैपचैट, लाइक आप देख लें कि आपके बिजनेस के लिए क्या चीज़ बेस्ट सूट करेगी तो आप वो रखें. उससे नेक्स्ट पॉइंट है लर्न फ्रॉम बेंचमार्क्स. तो ये दिस रियली रियली वर्क्स फॉर मी, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने ऐसा बिजनेस रिलेटेड फॉर्मल एजुकेशन नहीं की हुई. MBA है, उसमें बिजनेस कोर्सेज थे, लेकिन जो कुछ भी बिजनेस में है वो सारा कुछ खुद ही से सीखा है. तो आप बेंचमार्क वेबसाइट्स देखें, अपने कंपेटिटर्स को केयरफुली स्टडी करें, हाउ दे मेड देयर वेबसाइट, हाउ दे मैनेज देयर सोशल मीडिया, हाउ दे क्रिएट देयर कैप्शंस, हाउ दे अपलोड देयर फोटोज, लाइक एवरी सिंगल थिंग. उसमें आप बेंचमार्किंग करें, आप देखें कि क्या चीज़ आपको किसकी पसंद आई है, एंड डोंट कॉपी देयर वर्क बट ट्राई टू गेट आइडियाज और इंस्पिरेशन फ्रॉम देम, और ट्राई टू जस्ट कॉन्स्टेंटली अडेप्ट एंड इम्प्रूव योर प्रोसेसेस, योर बिजनेस, योर आइडियाज, एवरीथिंग. सो दिस पॉइंट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अच्छा, फिर ये है कि वेयर शुड यू स्टार्ट. स्टार्ट मेरे ख्याल से स्टार्टिंग पॉइंट जो है बेस्ट ये होता है कि स्टार्ट ब्रेनस्टॉर्मिंग. ऐसे नहीं होता कि वन फाइन डे यू जस्ट स्टार्ट योर बिजनेस. आप इट कैन टेक ईयर्स फॉर पीपल टू थिंक ऑफ एन आइडिया कि आपने करना क्या है. व्हाट आर यू द क्वेश्चंस टू आस्क योरसेल्फ आर, व्हाट आर यू पैशनेट अबाउट, व्हाट डू यू हैव टाइम फॉर, व्हाट कैन यू फॉलो थ्रू. ये नहीं है कि आपने आज कपड़ों की दुकान खोल ली, कल पता लगा नहीं है तो बहुत मुश्किल है, तो कल छोड़ दिया. तो इसलिए ये सारे पॉइंट्स आपने पूछने बहुत ज़रूरी हैं. तो सबसे स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा, ब्रेनस्टॉर्मिंग. और मेरे लिए बेस्ट तरीका ये होता है, एक पेपर पेन आप लें और उस पर आप बनाना शुरू करें कि व्हाट डू आई वांट. आप आइडियाज़ लिखना शुरू करें, किस तरह से इम्प्लीमेंट करेंगे, पूरा एक प्लान जो है कागज़ पर बनाएँ. और फिर एक तरीका बहुत अच्छा होता है कि आप पूछें कि एक दफ़ा आपका कोई स्टार्टिंग पॉइंट आ गया, बिजनेस आइडिया आ गया, फिर आप ये पूछें कि हाउ कैन आई ऐड वैल्यू टू अदर्स. सारा क्रक्स ऑफ द मैटर, क्रक्स ऑफ अ ब्लॉग, ऑफ अ बिजनेस, एवरीथिंग इज के हाउ कैन वी बेनिफिट अदर्स. क्योंकि नोबडी वांट्स टू हियर अबाउट अस, नोबडी वांट्स टू हियर व्हाट वी आर ऑल अबाउट, व्हाट आवर बिजनेस इज ऑल अबाउट. दे वांट टू नो व्हाट्स इन इट फॉर देम. सो हमें कॉन्स्टेंटली ये देखना है कि हम लोग हम लोग वैल्यू किस तरीके से अगले की लाइफ में बना सकते हैं. तो वो आप लिखें, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, ये आप पूछें कि. और फिर ये पूछें कि अच्छा, कोई भी चीज़ सिर्फ तब फॉलो थ्रू हो सकेगी, सस्टेन कर सकेगी, व्हेन यू आर पैशनेट अबाउट समथिंग. तो आप अपने आप से पूछें कि मैंने कोई चीज़ स्टार्ट करनी है, व्हाट एम आई पैशनेट अबाउट. वो चीज़ अगर आप उस चीज़ का बिजनेस शुरू करें जो आपको करने में बहुत मज़ा आता है, वो सस्टेन करेगा. और उसके अलावा फिर बहुत लोग होते हैं जो परफेक्शनिस्ट्स होते हैं, एंड परफेक्शनलिज्म कैन एक्चुअली कम इन योर वे. क्योंकि परफेक्शनलिस्ट चाहते हैं कि हर चीज़ परफेक्ट हो, जब तक वो परफेक्ट नहीं होती तब तक वो लॉन्च ही नहीं कर सकते. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जस्ट ट्राई टू कन्विंस योरसेल्फ कि गुड इनफ इज़ अ ग्रेट प्लेस टू स्टार्ट. जब गुड इनफ कोई चीज़ हो जाए उसको आप लॉन्च कर दें, डोंट वेट फॉर परफेक्ट. क्योंकि उस तरीके से आप कॉन्स्टेंटली प्रोक्रास्टिनेट करते रहेंगे एंड यू विल नेवर बी एबल टू एक्चुअली गो अहेड विद योर बिजनेस आइडिया. इन ऑर्डर टू समराइज व्हाट वी जस्ट टॉक्ड अबाउट, फॉलोइंग अदर पॉइंट्स फॉर सक्सेस, की टू सक्सेस, पहला है कंसिस्टेंसी, फिर है हार्ड वर्क, फिर है प्रोफेशनलिज्म, और फिर है कॉन्स्टेंट लर्निंग. So this was the whole story of how I started my business and my tips for entrepreneurs out there. I hope you found something of value from this video. And if you did, do share it with your loved ones and do let me know if it inspired you. I would love you to go through my website and check out my blog. I write about so many different things, anything that inspires me. And you'll see my business section, all about my business is there. You can see it to get inspired. For your own business, you can see how I manage my business portfolio, how I manage my business pages, testimonials, and different services and products, so you can get ideas for yours. Take care and have a nice day. Thank you for listening.